अस्सलाम वालेकुम जी। किसान ऑटोज़ ऑर्गेनाइजेशन यूट्यूब चैनल पर सारे दोस्तों खुश आमदी जी। पहले तो कि इसकी इसने फ्रंट ब्लेडा नहीं परफॉर्मेंस देने रहे हैं, फिर की दो ट्राली नहीं दी जी। अज असा थोड़ा प्रोग्राम बनाया सा जी, घाह टुकने ना एमू साहब जी ठेकेदार एमू साहब से पता कि लेंटर ना कम करने नाल टोक मशीन इन्होंने है। मैं आंदी मैं है चेक करा इसना PTO चेक करा इसना या तो PTO हुई भी मतलब 540 चक्कर रहा फिर तो इसने तो दो PTO 1000 तो एक 540 है। पहले 540 पर चेक कर ठीक है हलवाई दसा वो रखा पेना शना। उस तो बाद हूँ सैटिंग कर नाल दसा फिट कर रहे हैं नाल वीडियो ही दसा कि क्या जी परफॉर्मेंस इसनी है टोक मशीन पर अज वक्त ही पहली दफ़ा लाने पे कि अज इसने ट्रैक्टर ने उस्ताद कोई नहीं तो मैं तो मुंदा अस उस तरह ने उस्ताद भी ना इस ट्रैक्टर ने। चलो तुसा की देने परफॉर्मेंस ने वीडियो चल चेक कराओ कितना पीछा पीछा करो है हाँ पीछा करो और क्या सी अच्छी ट्रक का जुलो हैं हेलो ब्रेक दी कोई ब्रेक कितनी पे सी भाई अल्लाह जी क्या दियो सारो ठीक है हम दियो नाला बॉडी पे सी दे नाला गाल बारिश गड्डी गिरा था ये वाला ओयो ये फिट करनी पे सुनो बने पे सुनो पिनो अच्छा तो सी ये बराबर करनी चाहिए सी ना इसकी थोड़ी जा इधर छिकने हो पहले इधर कर उधर चंगी भली भारी है चाह उधरों बस फिट हुई है फिर अपना करनी पे सी ये नहीं फिट होता
नहीं वो उसकी पिछू चाहिए उधर करना पसी थोड़ा जा तो ये भी होसी वो थोड़ी जिस हाली की थी इस तरह हाँ थोड़ा उसकी चासन उसी पीछा कर सकता हूँ उसी ना एक पास लेग बाई ना फिर दूसरी पास उसकी थोड़ी जा इधर पीछे कर सकता हूँ पे जैसी इस रानी उस तरह उधर करना पसी चावना पसी ले थोड़ी जा वो चासे इस हाली चाहिए इसकी टूरी सी ए ना थोड़ा कर बस एक बहुत रहा है फिर दूसरी पे चीज ये कुछ पे हाल नहीं है इधर नहीं तो इसकी था कल बैठे हो पे लाइट रोज पीटीओ शाफ्ट तक का उसी सो कल इस बैठे हो के आस पीटीओ शाफ्ट लग जाता है लेकिन पसानी लाजमी है हैं हल नहीं रहनी है जी असा टॉप लिंक नहीं पी सकी क्योंकि जो ये मशीन बनती भी इसमें ठीड़ा फ्यूटरों बनता है असा इस मारे ये किता कि जी लिंक ही ना थोड़ा जा कैमरामैन कोल इसे ए लिंक असा इथू सेटअप करी ना ये असा इस पूरी दब्बी छोड़ी के मशीन उठा ना ठीक है क्योंकि ये ठीए जो लाए ना ये तो ये नहीं सोचा कि ये कुछ और स्ट्रक्चर की भी लानी पे सी ये निक्के ऐसे फ्यूट अच्छी सकनी माड़े ख्याल क्या हाल है फ्यूट ना ले सकना इस मारे असा ये तजर्बा ये किता ये लिंका से पूरा रखी थी दब्बी छोड़ियां ताकि बंदे ना हूँ कि इत्थै कि इन्होंने बइयां ये हूँ आ पक्की थल्लै प्रैस होई गई हूँ इसना अस पीटीओ करने ऑन अल्लाह याद करी दै अगला काम करने फिर क्या हाल जी हम साहब ये उतरा करो हाँ ते कैमरामैन तू यहाँ आई जागा अब स्टॉप कर जी मैं उसकी स्टार्ट कर लें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ते पहला गेयर चेक करा न्यूट्रल आ जी उस तो बाद इसी करने स्टार्ट ये स्टार्ट गेयर आ गया इधर 1000 पीटीओ चक्कर हो जाना ठीक है एक मिनट से बंद करके समझाना ये अगर इतों इसके अगर रख सुनो 1000 पीटीओ चक्कर हो जाना तो तुसा 1000 पीटीओ चक्कर वाली अगर मशीन नहीं वो फिर त्रुटी जासी ठीक है इस बार अस इसकी 540 पूरी इधर रख सकें लै न्यूट्रल पूरा तो ट्रैक्टर बंद किया मैं तुसेंगी दस्सी छोड़ो